बुखार एक ऐसा रोग है जो कभी भी किसी भी मौसम में आ सकता है। जरा सा भी मौसम बदलने पर सर्दी जुकाम हो जाता है, फिर खांसी भी होती है और फिर बुखार आने लगता है। इसलिए जैसे ही सर्दी जुकाम हो, इसका तुरंत इलाज करें। तो यहाँ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने बुखार को मुफ्त में इलाज कर सकते हैं। पहला, तुलसी से बनी हुई चाय का सेवन करें। दूसरा, शहद और अदरक से बनी हुई चाय का सेवन करें। तीसरा, यदि आपको तेज बुखार है तो बर्फ की पट्टी का उपयोग करें। चौथा, आलू को काटकर उसको सेब के सिरके में भिगोकर बुखार के रोगी के सर पे लगाएं। तो अगर आपको तेज या हल्के बुखार से जूझ रहे हैं तो इनमें से कोई भी उपाय चुनें और अपने बुखार को दूर भगाएं।